यार तुम्हें खेलना नहीं आता तो तुम इतना प्रो क्यों बनते हो? तुम्हें तो मैं और मेरी फ्रेंड कस्टम में हराने का दम रखते हैं। यकीन नहीं होता तो खेल के देख लो। तो चलिए शुरू करते हैं। मामला है रेस की, अचानक का टुकड़ा है चेहरा पर बंद रखती प्यार की खिड़की ओ मेरी मिर्ची। रुको ना मिस यू मिस से तुमको मिसेस बनाना है। तुम सिर्फ बैठ के जान दो मुझको किचन में डिशेस बनाना है। और नदी में बहुत से फिशेस है, तुम फिश नहीं तो फिशिंग नहीं जाना है। यार कितना तगड़ा गेम प्ले है। आप कौन सा डिवाइस में खेलते हो?